अरे बच्चों ये देखो, यहाँ पर तो ट्रैक्टर खड़ा हुआ है। नीले कलर का ट्रैक्टर। अरे वाह, बहुत सुंदर लग रहा है आज तो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर। और देखो, इसके पीछे देख रहे हो बच्चों, यहाँ पर ट्रॉली भी जुड़ी हुई है इसके पीछे। अरे वाह, देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर तो आज अपने पीछे ट्रॉली को भी जोड़कर लाया है। और देखो इसी के पास में बच्चों, यहाँ पर भी ट्रैक्टर है। और देखो ये वाला ट्रैक्टर भी ट्रॉली को साथ लेकर आया है बच्चों। और ये देखो, यहाँ पर भी देख रहे हो बच्चों, एक ट्रैक्टर और है। और देखो ये वाला ट्रैक्टर भी अपनी ट्रॉली को साथ लेकर आया है। और देखो बच्चों, यहाँ पर भी ट्रैक्टर है। और देखो ये वाला ट्रैक्टर भी अपनी ट्रॉली को साथ लेकर आया है। लेकिन बच्चों, ये सभी ट्रैक्टर तो इनके पीछे से खुदाई हुईगी और ट्रैक्टर की ट्रॉलियों में मिट्टी भरनी होगी हमको फटाफट से। और ये देखो बच्चों, यहाँ पर इस ट्रैक्टर की छत पर देखो मिट्टी भरने वाला फावला रखा हुआ है। और देखो इसको नीचे रखेंगे। अरे वाह, देखो बच्चों, इस छत पर फावला रखा हुआ था और हमने इसको उतार कर अब इससे हम बच्चों यहाँ से खुदाई करेंगे और मिट्टी को भरेंगे ट्रॉली में। ये देखो, अरे वाह, एकदम बढ़िया से बच्चों इसमें भर रहे हैं हम मिट्टी खुदाई कर कर। ये देखो, अरे वाह, देखो बच्चों, मिट्टी को भर दिया है। अब देखो बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर के पीछे हम ट्रॉली में फावले को रख देंगे। ये देखो, अरे वाह, अब देखो ये वाला ट्रैक्टर यहाँ से लेकर जाएगा। चलो ट्रैक्टर, तुम यहाँ से जाओ जाओ जाओ। अरे ये क्या, रुको, अपने फावले को ले जाओ क्योंकि तुम्हारा फावला गिर गया है। चलो लेके जाओ, अब लेकर जाओ, जाओ जाओ। अरे वाह बच्चों, चला गया ट्रैक्टर। अब देखो बच्चों, यहाँ पर भी एक और ट्रैक्टर है। और देखो ये रहा इसका फावला। चलो बच्चों, इसको नीचे उतारेंगे छत से और यहाँ से बच्चों मिट्टी खुदाई करेंगे और ट्रॉली में भर देंगे। फटाफट से भरते हैं यहाँ से। ये देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया बच्चों, कितने अच्छे से हम बच्चों इसमें मिट्टी को भर रहे हैं। ये देखो, अरे वाह प्यारे बच्चों, हमने तो देखो भर दिया है इसमें मिट्टी को। ये देखो, अरे वाह बच्चों, अब देखो इसके फावले को हम लगा देंगे ऐसे। ये देखो बच्चों, लाल कलर का ट्रैक्टर और लाल कलर का फावला है इसका। अरे वाह, अब देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी यहाँ से लेकर जाएगा। चलो ट्रैक्टर, जाओ जाओ। अरे वाह बच्चों, एक और ट्रैक्टर चला गया यहाँ से तो। हाँ देखो बच्चों, यहाँ पर भी ट्रैक्टर है। और ये देखो, इसके ऊपर इसका फावला रखा हुआ है। पीले कलर का ट्रैक्टर और पीले कलर का फावला है। और देखो इसके पीछे पीले कलर की ट्रॉली भी जोड़ कर लाया है ट्रैक्टर। फटाफट से बच्चों यहाँ से हम इसमें मिट्टी भरेंगे। ये देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया बच्चों, कितने अच्छे से बच्चों हम इसमें भी मिट्टी को भर रहे हैं। ये देखो, अरे वाह, देखो प्यारे बच्चों, हमने तो मिट्टी को तो भर दिया फावले से। अब देखो इसके फावले को भी लगा देंगे इसके पीछे। अरे वाह बच्चों, अब देखो ये वाला ट्रैक्टर भी यहाँ से लेकर जाएगा अपनी ट्रॉली को साथ। चलो ट्रैक्टर, जाओ जाओ। अरे वाह बच्चों, एक और ट्रैक्टर चला गया यहाँ से। अब देखो बच्चों, यहाँ पर दिख रहे हो एक ट्रैक्टर और है। और देखो इसके ऊपर छत पर फावला रखा हुआ है इसको। और देखो बच्चों, नीचे उतार दिया हमने। अब फटाफट से इसकी ट्रॉली में भी हम मिट्टी भर देंगे यहाँ से खुदाई कर कर। चलो भरेंगे बच्चों मिट्टी को। ये देखो, अरे वाह, देखो बच्चों, मिट्टी को भरते जाएंगे। ये देखो बच्चों, हमने तो इस ट्रॉली में भी मिट्टी को भर दिया और देखो इसके ऊपर फावले को लगा दिया। अब देखो बच्चों, ये नीले कलर का ट्रैक्टर भी यहाँ से जाएगा। चलो ट्रैक्टर, जाओ जाओ। अरे वाह बच्चों, यहाँ से देखो सभी ट्रैक्टर चले गए। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में।